अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सज्जाद और मैं आज आप दोस्तों के साथ न्यूजीलैंड की एक बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल जिसका नाम है हुनुआ वाटरफॉल की वीडियो शेयर करूंगा। ये बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल है, लेकिन इनके साथ साथ ये एक ख़तरनाक वाटरफॉल में भी इनका शुमार होता है। ये कितना खूबसूरत है और कैसे ख़तरनाक है, ये आगे की वीडियो में आप दोस्तों के साथ शेयर करूंगा। और हुनुआ फॉल ऑकलैंड से तकरीबन 55 किलोमीटर हैमिल्टन की साइड पे, और हैमिल्टन की साइड पे जाते हुए पापाकूरा का एग्ज़िट लेना पड़ता है। हुनुआ फॉल को जो रोड जाती है उस पे ट्रैवल करने का एक अपना ही मज़ा है, क्योंकि ये एक बहुत ही खूबसूरत कंट्री साइड रोड है और इनके दोनों साइड बहुत ज़बरदस्त ग्रीनरी, पहाड़ और बहुत सारे फार्म्स हैं। तो अब मैं पार्किंग पहुंच गया हूं, जहां पे मैं गाड़ी पार्क करके आप दोस्तों के साथ वाटरफॉल की दोनों साइड्स की वीडियो शेयर करूंगा। तो ये आप देख सकते हैं, एक फ्रेम बनाया हुआ है जहां पे टूरिस्ट अपने सेल्फीज़ या वीडियोस बनाते हैं। यहाँ से भी वाटरफॉल नज़र आती है। जी दोस्तों, तो जैसे मैंने शुरू में बताया कि ये एक ख़तरनाक वाटरफॉल है, तो वाटर सेफ न्यूजीलैंड के मुताबिक दिस इज़ वन ऑफ द डेडलीस्ट वाटरफॉल ऑफ न्यूजीलैंड, यानी ये एक खूनी वाटरफॉल है और लास्ट 5 ईयर्स में इसमें 4 लोग डूब गए हैं, जिनमें 2 इंडियन स्टूडेंट भी हैं। तो ये जो स्क्रीन पे आप पिक्चर देख रहे हैं, ये उपमान्यन शर्मा जो यहाँ डूब गया था और वेलिंगटन से यहाँ घूमने आया था। तो अब मैं वाटरफॉल के नज़दीक जाके इसकी वीडियो आप दोस्तों से शेयर करूँगा। जो राइट साइड की व्यू है इसकी, और इसके लेफ़्ट साइड भी एक बेहतरीन व्यू है, वहाँ भी मैं जाके आप दोस्तों से वीडियो शेयर करूँगा। यहाँ पे आप एक चाइनीज़ कपल जिसकी अभी अभी शादी हुई, आप देख सकते हैं वो एंजॉय कर रहे हैं इस खूबसूरत वाटरफॉल को।
मैं आप दोस्तों के साथ वाटरफॉल की दूसरी साइड की वीडियो शेयर करूंगा। वहां मैं अब जा रहा हूं और वहां जाने के लिए एक लंबी और पतली ब्रिज में से जाना होता है, वो भी आपसे शेयर करते हैं। तो ये है वो ब्रिज जिसको क्रॉस करके हम दूसरी साइड जाएंगे और वहाँ भी ये आप देख सकते हैं वाटरफॉल की एक व्यू यहाँ से बिल्कुल सेंटर से। और आज वाटरफॉल ये जो पानी भी बहुत कम है, वैसे ये बहुत ज़्यादा पानी यहाँ आता है बट डिपेंड ऑन वेदर। आज पानी बहुत कम है, तो अब हम चलते हैं दूसरी साइड। ये साइंस जगह जगह आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत और खामोश जगह। यहाँ पे ऊपर एक रास्ता जाता है, उस बिल्कुल वो जंगल जैसा है, तो वहाँ पे तो हम अब नहीं जाएंगे। ये रास्ता लेफ़्ट साइड को वो ट्रैक है जहाँ पे आप जाके वैसे फील करते हैं जैसे आप जंगल में हैं। और ये है दूसरी साइड की बेहतरीन और ख़ूबसूरत व्यू। यहाँ से आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत। जी अब मैं वाटरफॉल के बिल्कुल नज़दीक की वीडियो आप दोस्तों से शेयर करूंगा। यहाँ पे जाना थोड़ा मुश्किल क्योंकि रास्ता नहीं है और थोड़ा डेंजर भी है, लेकिन इसकी नज़दीक की बिल्कुल नज़दीक की व्यू मैं आप दोस्तों से शेयर करना चाहता हूँ। तो मैं कोशिश करता हूँ कि यहाँ से रास्ता निकाल के वहाँ तक पहुँचूँ और आपके साथ बिल्कुल नज़दीक की व्यू भी शेयर करूँ। तो ये कुछ स्लिपरी रॉक्स और हम क्रॉस किया हमने। अब मैं बिल्कुल नज़दीक जाता हूँ और आप दोस्तों को बिल्कुल नज़दीक की वीडियो ये आप देख सकते हैं। जी दोस्तों, तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी और मज़ीद वीडियोस के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करें इस चैनल को।
दूसरी वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।